दोस्तों हम इस वीडियो में पवेलियन लैपटॉप की डिसअसेंबलिंग देखेंगे। रैम को कैसे रिमूव करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, एसएसडी हार्ड ड्राइव को कैसे रिमूव करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, और रैम को कैसे क्लीन करना है। कई बार क्या होता है, सिस्टम ऑन नहीं होता है अपना और नो पावर में इशू आता है, तो रैम को क्लीन करके अपन उसको ऑन कर सकते हैं। और रैम का एक्स्ट्रा स्लॉट अवेलेबल है, ये भी हमें इस वीडियो में पता चल जाएगा। हीट सिंक के बारे में, फ़ैन के बारे में, बैटरी के बारे में भी आपको इस वीडियो में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो इसको ओपन करने के लिए सारे स्क्रू हमें ओपन कर लेना है। 4 स्क्रू इस साइड होते हैं, 3 स्क्रू नीचे की तरफ होते हैं। इन सबको हमें ओपन कर लेना है। स्टार बिट वाला स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी, उसके थ्रू हम ये सारे स्क्रू ओपन कर सकते हैं। उसके बाद हमें एक पतली माइनस बिट वाली, या तो आप स्क्रू बिट ले सकते हैं या फिर आपके पास टूल है तो उसके थ्रू भी आप खोल सकते हैं। इसको आराम से लॉकों के ऊपर की तरफ खोलना है। उसके बाद ये कवर, बेस कवर ये रिमूव हो जाएगा। बेस कवर रिमूव होने के बाद आपको सारे पार्ट का एक्सेस मिल जाएगा। HDD हार्ड ड्राइव, रैम, हीट सिंक, फ़ैन, सब चीज़ों का आपको यहीं से एक्सेस मिल जाएगा। यहाँ से आप हीट सिंक फ़ैन भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से ये बैटरी है, बैटरी के 4-5 स्क्रू होते हैं, इनको ओपन करो। एक ये इसका लॉक होता है केबल का, इसको मदरबोर्ड से रिमूव करो, ये बैटरी रिमूव हो जाएगी आपकी। ये अपनी SSD है, इसको अब मैं रिमूव करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। और ये HDD 1 TB की HDD ड्राइव भी इसमें इंस्टॉल कर सकते हो। SSD भी और HDD भी दोनों के साथ चला सकते हैं। ये इसको निकालना और लगाना, बस एक स्क्रू होता है, उसको खोलना है और ये निकल जाएगा। और ये SSD देख के आप कंफ्यूज मत होना, ये हीट सिंक के साथ आई है ये SSD, ठीक है। जनरली ऐसे ही आती हैं SSD ड्राइव बिना हीट सिंक के, तो आप कंफ्यूज मत हो जाना कि ये कैसी है SSD ड्राइव लगी हुई है इसमें, ठीक है। तो ये हीट सिंक के साथ आई है, तो इसके ऊपर इस तरीके से हीट सिंक लगा के एक स्क्रू इस पर हमें टाइट कर देना है। ये ईजीली लग जाती है। अगर आप, कई बार क्या होता है, सिर्फ HDD हार्ड ड्राइव के साथ आता है, SSD लगी नहीं होती है, आप इम्प्रूव करना चाह रहे हो तो ये कर सकते हो। अब रैम को क्लीन कैसे करना है वो भी देख लीजिए। लॉक है, एक लेफ़्ट साइड का लॉक लेफ़्ट साइड और राइट साइड की तरफ करना है, ये निकल आती है। बीच में एक कट होता है, बीच में मदरबोर्ड के स्लॉट पर भी एक कट होता है, ठीक है। 2 स्लॉट हैं, एक ऊपर स्लॉट है, एक नीचे स्लॉट है। इसमें 2 स्लॉट है, एक ये स्लॉट है, एक जो ब्लैक कलर का ये कवर दिख रहा है, यहाँ पे एक दूसरी रैम लगेगी, ठीक है। तो 2 रैम हम इसमें लगा सकते हैं। इस तरीके से रैम लगती है और इस तरीके से निकलती है। अब आप देखिए SSD हार्ड ड्राइव की परफॉर्मेंस, कितना फास्ट सिस्टम हो जाता है। अभी ये आपका मुश्किल से 7 सेकंड या 10 सेकंड में आपका सिस्टम बूट करके ऑन करके आपको दे देगा, जबकि HSD ड्राइव में यही टाइम आपका 1 मिनट से 1.5 मिनट तक लगता है। ये देखो, ये ऑन हो गया। SSD ड्राइव में आपकी सिस्टम की स्पीड बहुत फास्ट हो जाती है।